क्या हुआ शाजिद? ठीक से बात क्यों नहीं की? बताओ ना। क्योंकि तुम कुछ जानती नहीं हो मेरे बारे में। अगर बता भी दूंगा तो कुछ समझ नहीं पाओगी। तो क्या लगता है जिस दिन समझाना चाहोगे उस दिन समझ जाओगे? अभी कुछ सोचा नहीं है इस बारे में। फिलहाल बहुत दूर हो मुझसे तुम। तो फिर फर्ज करो